स्वामी जी, मौसम हो रहा है तेजी से ठंडा और टेम्परेचर गिरने के साथ ये स्मॉग भी डरा रहा है, क्योंकि फॉग होता तो फिर भी चलिए बर्दाश्त होता, लेकिन सर्दी, खांसी, जुकाम, चेस्ट कंजेशन, गले में दर्द, मतलब तमाम तरीके की परेशानियों से सामना करना पड़ रहा है क्योंकि ये स्मॉग है, इसमें स्मोक मिक्स है। तो स्वामी जी, वार्म अप तो आप करा ही रहे हैं, लेकिन और कौन कौन से योगाभ्यास करें कि सितम से भी हम बच सके, क्योंकि रहना तो इसी प्रदूषित हवा में है। सर्दी में आलस को दूर तो भगाना होगा। कौन कौन से योगाभ्यास करना होगा? जिसने सुबह सुबह ज्यादा नहीं आता है तो खाली मिश्र दंडी आता है ना, ऐसे पूरा लगा लिया, और इतना भी नहीं आता है ना तो ये एक बार सुबह सुबह ये 3 अभ्यास, ये एक ऐसे कर, ये सब में गर्माहट आ गई है भाई, और जो है इस गर्माहट का असर, पहले ज्ञानेंद्र नाम था, आज मैंने उसका योगेंद्र नाम कर दिया है। खड़े हो भाई, एक बार योगेंद्र, एक बार जोरदार ताली बजाओ भाई। बीपी शुगर 18 साल का बंद, और दवाइयां बंद कर दिया 18 साल पुरानी, और 18 किलो वेट कम कर लिया। फिर ये देखो हमारे रमेश यादव जी और साथ ही विनोद यादव जी, स्लिप डिस्क ठीक कर लिया, सारे दर्दे ठीक कर लिए। वैजयंती ने भी 23 किलो वजन कम कर लिया भाई। महाराष्ट्र की हमारी बेटी है, अप्रतिम लाभ पाया है। देखो करना तो पड़ेगा, ऐसे ऐसे बीपी वेट संतोषी राठौर, हाँ वो एक संतोषी माता का व्रत भी करते थे, पिक्चर आई थी क्या संतोषी माता? हाँ, बहुत सुपरहिट फिल्म थी स्वामी जी अपने जमाने की। तो लंबे लेकिन संतोषी माता मतलब ऐसे कोई देवी देवता हुए नहीं है वो एक अलग का मामला है। जैसे वो एक बीच में साउथ से पिक्चर आई थी ना, क्या नाम था, बाहुबली। हाँ, बाहुबली नाम का कोई कैरेक्टर नहीं हुआ ऐसे खैर ऐसे ये 3 अभ्यास बैठ करके और फिर लेट करके 3 अभ्यास, कैसे, ये अर्ध हलासन, पादवृत्तासन, द्विचक्रिकासन, ना वेट बढ़ेगा और शरीर ऐसा सदा हुआ, देखो ऐसे ये पूरा गड़ाई में घुमा दिया, ऐसे वो गांव की भाषा में बोलते हैं ना, बस सोटा घुमा दिया, लंगोटा घुमा दिया, ऐसे ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, आराम आराम से करना भाई। कभी मेरा देखिए दोनों पैरों से, जिनको स्लिप डिस्क हुआ है यादव साहब, विनोद जी आप दोनों से मत करना, आप एक एक से ही करना, ऐसे ऐसे। ये अर्धहलासन, पादवृत्तासन, द्विचक्रिकासन, जिनको स्लिप डिस्क हुआ है उनको दोनों पैरों से नहीं करना, ये अर्धहलासन एक एक पैर से करना, पादवृत्तासन, द्विचक्रिकासन एक एक पैर से ही करें ऐसे, लेकिन करें अवश्य ऐसे। और फिर देखो भुजंग आसन, ये तो जैसे में थोड़ा सा कठिन हो जाता है, जब सूर्य नमस्कार कर रहे थे हम सूर्योदय के साथ, और फिर भुजंग आसन तो सबको हमने 100 बार करा दिया है। अब उससे फेफड़े भी अच्छे, हार्ट भी अच्छा, पूरा स्ट्रक्चर और बैलेंस भी अच्छा, 33 के 33 वर्टिब्रास अच्छे, स्ट्रक्चर और कैरेक्टर भी अच्छा, और ठंड तो बहुत दूर भाग जाती है। इसलिए चलो उल्टे लेट जाओ और भुजंग आसन करो।